छोटे कपड़ों की धुलाई अब बाल्टी नहीं ओब्लिवियन करेगा। अगर छोटे कपड़े, मोजे या बच्चों के कपड़े अलग से धोना मुश्किल लगता है तो ओब्लिवियन की पोर्टेबल फोल्डेबल वॉशिंग मशीन आपके लिए बढ़िया विकल्प है। इसका फोल्डेबल डिजाइन इसे इस्तेमाल के बाद आसानी से स्टोर करने की सुविधा देता है। यह हल्की और पोर्टेबल है, इसलिए ट्रैवल या हॉस्टल में भी काफी काम आती है। छोटे कपड़ों की सफाई जल्दी और आसान हो जाती है, जिससे समय और मेहनत दोनों बचते हैं। इस्तेमाल करना भी बेहद आसान है और ज्यादा जगह नहीं घेरती। सबसे मजेदार बात, अब एक जोड़ी मोजे धोने के लिए पूरी वॉशिंग मशीन चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर रोजमर्रा की छोटी धुलाई को आसान बनाना चाहते हैं तो ओब्लिवियन की यह मिनी वॉशर जरूर देखें।